वेरी गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू, वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू, प्लीज ज्वाइन द सेशन, वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू, प्लीज ज्वाइन द सेशन, वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू, हेलो गाइस, वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू, वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू, प्लीज ज्वाइन द सेशन, very good afternoon to all of you, very good afternoon to all of you, please join the session, very good afternoon to all of you, please join the session, hello guys, very good afternoon to all of you, please join the session, hello guys, very good afternoon to all of you, please join the session, kaise hain aap log, I hope aap sab log acche honge. तो आप सब लोग जान रहे हैं कि अभी हमारा थ्योरी ऑफ मशीन चल रहा है, जिसके हमारे दो लास्ट के चैप्टर बचे हुए हैं और जिसमें आज जो सेकंड लास्ट चैप्टर है काइनेमेटिक्स और डायनेमिक एनालिसिस ऑफ आईसी इंजन मैकेनिज्म, वो आज हम कंप्लीट करने जा रहे हैं. तो आज हम काइनेमेटिक्स स्टार्ट कर रहे हैं, काइनेमेटिक्स एनालिसिस ऑफ आईसी इंजन मैकेनिज्म. तो टुडेज टॉपिक इज आर काइनेमेटिक्स एनालिसिस ऑफ एन आईसी इंजन मैकेनिज्म, काइनेमेटिक एनालिसिस ऑफ एन आईसी इंजन मैकेनिज्म. ठीक है, अभी तक जो हमने भी पढ़ा है उसकी एनालिसिस हम यहाँ पे करेंगे एनालिटिकल मेथड से. एक आईसी इंजन मैकेनिज्म होगी जिसमें सिंगल स्लाइडर मैकेनिज्म लगी होगी, उसके बेसिस पे हम उसके ऊपर एक स्टडी करेंगे, उसके ऊपर एक एनालिसिस करेंगे, वो आज हम करने वाले हैं. रेडी हैं आप सब लोग? सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट. My name is Ankush Vasist. I am 5 times GATE qualified, 4 plus years of experience in the GATE as well as the engineering service examination competitive examination domain. I am mostly taking subject by me is the strength of material, machine design, theory of machine, metal cutting, machining. These all are the subject taken by me. My name is Ankush Vasist, so that's why my promo code is Ankush V, A-N-K-U-S-H-V. If you apply this promo code, then you will get the 10% off on an Academy Plus subscription. If you apply this promo code, so by just apply this promo code, you will not able to get the 10% discount, but also it is the gateway to reach me. You can ask me anything regarding your career, regarding your query, regarding your syllabus, regarding your doubts. कुछ भी आप मुझसे पूछ सकते हैं directly. आपको मैं handwritten notes provide कराऊंगा if you want it. और जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं रिगार्डिंग द प्रिपरेशन, यू कैन डायरेक्टली रीच टू मी वाई अप्लाइंग दिस प्रोमो कोड. सो डोंट फॉरगेट टू अप्लाई दिस प्रोमो कोड, जस्ट गो एंड अप्लाई दिस प्रोमो कोड. वेरी गुड आफ्टरनून साहिल, वेरी गुड आफ्टरनून साहिल. एंड इफ यू सी देन यू विल सी द टू टाइप ऑफ कोर्सेज एन अकेडमी हैज, प्लस कोर्सेज एंड आइकॉनिक कोर्सेज. एंड इफ यू आर गोइंग फॉर द आइकॉनिक कोर्सेज, दे ऑल द थिंग्स दैट इज इंक्लूडेड इन द प्लस कोर्सेज आर ऑटोमेटिकली इंक्लूडेड इन द आइकॉनिक कोर्सेज. Also, there are the so many other features are also there, which will also include in your course package, iconic package. And you all know that the Unacademy has the three category in the plus courses, 12 month, 18 month and 24 months. So if you are currently doing the BTech, then I must suggest you go for the 24 month package. If you are going for the 24 month package, then this will help you a lot. Aapko university exam mein bahut help karega, aapko एक मोर देन सफिशियंट टाइम मिलेगा प्रिपरेशन के लिए, आपके पास में नंबर ऑफ फैकल्टीज बहुत ज़्यादा होंगी, आपके पास में टॉप मोस्ट इंडिया की फैकल्टी होंगी, उनसे पढ़ने का मौका मिलेगा. और अगर आप प्राइस देखते हैं 24 मंथ्स के लिए, दैट इज़ वेरी वेरी लेस. वेरी गुड आफ्टरनून शुभ, वेरी गुड आफ्टरनून शुभ. तो प्राइस इज़ वेरी वेरी लेस, दैट इज 39,600 रुपीज़ ओनली. सो बाय अप्लाई दिस प्रोमो कोड यू विल ऑल्सो गेट द 10% ऑफ एंड नो कॉस्ट EMI इज़ ऑल्सो अवेलेबल. So please go for the Unacademy Plus subscription. And if you are in the third year, then I must suggest you that go for the 18 month package. And if you are pass out BTech, then please go for the 12 month package. You have the opportunity for just learn from the top most educator from India, like Praveen Kulkarni, Akash Tyagi sir. They are the big name in the mechanical engineering field. So please go for that. And you also know the iconic courses are also there, in which two categories are there, 24 months and 12 month category. So if you are going for that, then you have to pay only 66,600 rupees. So please go for that.
and use this promo code AnkushV. This will help you a maximum discount and go for the gateway. That's you can reach to me directly and ask anything regarding your session. And these all are the YouTube channel that is provided by the Unacademy. These all are the YouTube channel that is provided by the Unacademy. These all are related with the GATE and engineering services at different categories. So please go and subscribe them, watch them, and please refer to your friend, your loved one, your colleague, your relatives, whatever who are the people, कोई भी हो जनता में जिसको preparation करनी है आप उसकी help कर सकते हैं इन courses के इन videos से और इन channels के through. तो please इनको share कीजिए, subscribe कीजिए और अगर आपकी आप इसी category को belong करते हैं तो आप इससे क्या करना है आपको preparation करनी है जिससे क्या होगा आपको पूरी की पूरी आपकी preparation इसी से हो जाएगी. चलिए next, now we are going for the kinematic analysis of IC engine mechanism. Kinematics analysis of IC engine mechanism. अभी तक देखो हमने क्या क्या पढ़ लिया सारा कुछ जो हमने gyroscope पढ़ा है gyroscope पढ़ लिया है हमने इसके अलावा gyroscope के अलावा हमने gyroscope पढ़ा है हमने governor पढ़ा है हमने flywheel पढ़ा है हमने काइनेमेटिक्स पढ़ा है. काइनेमेटिक्स में आपका वेलोसिटी डायग्राम, एक्सेलरेशन डायग्राम, मैकेनिज्म्स और डिग्री ऑफ फ्रीडम और आपका जॉइंट्स जितना भी कुछ था काइनेमेटिक्स के अंदर वो सारा कुछ पढ़ा है हमने. फिर उसके अलावा हमने गियर पढ़ा है, हमने गियर ट्रेन पढ़ी हुई है, ठीक है. और ये सारा कुछ हमने कवर किया हुआ है, सारा कुछ हमने कवर किया हुआ है. अब हम अपने सेकेंड लास्ट चैप्टर की तरफ बढ़ रहे हैं. इसके बाद हमारा लास्ट चैप्टर बचेगा दैट इज कैम एंड फॉलोअर और यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो गया. हम लास्ट चैप्टर सेकंड लास्ट चैप्टर पे आ रहे हैं जिसका नाम है काइनेमेटिक्स एनालिसिस ऑफ एन आईसी इंजन मैकेनिज्म. तो हम एक एनालिसिस पढ़ेंगे, काइनेमेटिक्स एनालिसिस करेंगे आईसी इंजन मैकेनिज्म की. तैयार हैं सब लोग चला जाए आगे. तैयार हैं सब लोग. चलिए तो देखिए कैसे करेंगे काइनेमेटिक एनालिसिस ऑफ आईसी इंजन मैकेनिज्म. यस साहिल थैंक यू. देखो ये बनाई हमने कनेक्टिंग रॉड और ये बना दी क्रैंक. क्रैंक क्या कर दी, ये लगा दी क्रैंक, ये लगाई एक पिस्टन वेरी गुड अपना अभिषेक. ये देखो ये मैंने क्रैंक स्लाइडर चेन बनाई है क्योंकि जिसपे आईसी इंजन वर्क करता है, ठीक है. अब मैंने क्या किया, एक पिस्टन लगा दी. अब मैं क्या करता हूँ, इसको एक्सट्रीम पोजीशन पे एक और पिस्टन बनाता हूँ. वेरी गुड आफ्टरनून आयुब, वेरी गुड आफ्टरनून आयुब. अब देखो ये आपकी क्रैंक हो गई, ये आपकी क्रैंक हो गई और लेट से ये आपकी ऐसे घूम रही है, ये आपकी क्रैंक हो गई और लेट से ये ऐसे घूम रही है जिसको है ओमेगा से, और ये क्रैंक है और लेट से इसकी जो रेडियस है दैट इज योर आर. क्रैंक रेडियस इज आर और जो कनेक्टिंग रॉड है ये यहाँ से इस पॉइंट तक, लेट से दिस इज एल,
लेट से दिस इज एल, और इस पॉइंट को मैं मान ले रहा हूँ ओ पॉइंट, इस पॉइंट पे फिक्स्ड है, इस पॉइंट को मैं मान ले रहा हूँ लेट से ये एल हो गया है। अब इसको मैं क्या ही मान लूँ, तो सी मान लेते हैं। चलिए ये इस पे मैं एक परपेंडिकुलर डाल रहा हूँ और इसको इससे मिला रहा हूँ, लेट्स से दिस पॉइंट विल बी आर, और इस पॉइंट पे मान ले रहा हूँ लेट्स से ये पी वन, ये पी टू पोजिशन, यहां से यहां तक का डिस्टेंस लेट्स से एक्स पी, लेट्स से दिस एंगल विल बी फाई, दिस एंगल विल बी थीटा। देखो जरा क्या किया है मैंने, देखो जरा क्या किया है मैंने, ध्यान से देखो मैंने क्या किया, एक सिंगल स्लाइडर क्रैंक चेन बनाई आईसी इंजन मैकेनिज्म के लिए, ये क्रैंक लगा दी जिसको मैंने आर रेडियस दी हुई है, ओमेगा जिससे ये घूम रहा है, ये पॉइंट सी, ये पॉइंट ओ, ये पॉइंट पी वन, ये पॉइंट पोजिशन पी वन और पोजिशन पी टू। मतलब देखो पहले क्रैंक यहाँ थी, फिर एक कंडीशन ऐसी आएगी जब क्रैंक यहाँ पे हो जाएगी और एल, मतलब क्रैंक और एल मिलके 180 का एंगल बनाएगी, ये वाला एंगल जो है आपका, ये वाला जो एंगल है आपका, ये कितना एंगल हो जाए 180 डिग्री का, 180 डिग्री का मतलब ये इक्वली अपोजिट हो जाएंगे, दोनों एक दूसरे के अपोजिट एंगल पे हो जाएंगे, अपोजिट पोजिशन पे हो जाएंगे, उस पोजिशन पे ये अपनी एक्सट्रीम पोजिशन पे होगा, उस पोजिशन को हमने कहा है पी टू, उस पोजिशन को हमने कहा है पी टू, और जब इसका थीटा और फाई ये है उस पर, उस कंडीशन पे हमने कहा है इसको पी वन, पोजिशन पी वन, और इन दोनों के बीच का जो डिस्प्लेसमेंट है दैट इज एक्स पी, यस साहिल टॉगल पोजिशन कह सकते हो आप, और इन दोनों के बीच का जो डिस्प्लेसमेंट है उसको हमने कहा है एक्स पी, पोजिशन पी वन से लेके पोजिशन पी टू के बीच का जो डिस्टेंस है उसको हमने कहा है एक्स पी डिस्प्लेसमेंट। यहाँ तक किसी को कोई भी समस्या है, कोई भी आपत्ति है, कोई भी विपत्ति है तो प्लीज बताइए, प्लीज बताइए, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है यहाँ तक इस डायग्राम में तो प्लीज बताइए। एल इज द कनेक्टिंग रॉड लेंथ, फाई इज द एंगल बिटवीन द जो हॉरिजॉन्टल सरफेस है और उसके बीच में आपके कनेक्टिंग रॉड है उसके बीच में, और थीटा इज द एंगल बिटवीन द क्रैंक एंड द हॉरिजॉन्टल सरफेस। ये चीज क्लियर है सबको? तो जरा देखो इसमें कुछ चीजें लिख लो जो कि भविष्य में काम आने वाली हैं हमारे ही। लेट थीटा इज इक्वल टू इंस्टेंटेनियस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ऑफ क्रैंक of crank from inner dead center। थीटा क्या है? इंस्टेंटेनियस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है आपका ऑफ क्रैंक का, क्रैंक का फ्रॉम इनर डेड सेंटर, इनर डेड सेंटर से आपका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है इंस्टेंटेनियस। और अगर वही कही जाए फाई क्या है आपका, तो फाई देखो फाई भी वही है आपका इंस्टेंटेनियस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पोजीशन ऑफ कनेक्टिंग रॉड from line of stroke। थीटा पता चल गया आपको क्या है? इंस्टेंटेनियस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है क्रैंक का फ्रॉम द इनर डेड सेंटर से, और फाई है आपका इंस्टेंटेनियस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पोजिशन ऑफ कनेक्टिंग रॉड फ्रॉम लाइन ऑफ स्ट्रोक से। और वहीं पे अगर हम बात करें आपकी इसके आगे, तो ओमेगा की वैल्यू देख लो, ओमेगा क्या है आपका,
ओमेगा है आपका यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी ऑफ क्रैंक, और ओमेगा का मतलब क्या होगा आपका डी थीटा बाई डी टी, मतलब ये जो आपका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ऑफ क्रैंक है इनर डेड सेंटर से, इसकी रेट ऑफ चेंज जो होगी, इसकी रेट ऑफ चेंज जो होगी वही आपका एंगुलर वेलोसिटी होगी ओमेगा। ये तो सबको पता है या नहीं पता है? किसी को कोई भी डाउट है, किसी की कोई प्रॉब्लम है तो बताओ। ये चीज सबको समझ में आ रही है ना, वाई ओमेगा इक्वल्स डी थीटा बाई डी टी, मतलब इसी के चेंज होने की रेट को ही तो हम कहते हैं ओमेगा, इसी के चेंज होने की रेट को ही तो हम कहते हैं ओमेगा। क्लियर है ये चीज? क्लियर है। चलिए ओमेगा हो गया आपका, अब इसके बाद बचा एक्सपी, तो लेट से एक्सपी की बात कर लेते हैं। तो एक्सपी क्या है आपका? इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन, इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन, इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन। और अगर आपसे पूछ ले कोई कि वीपी बता दीजिए, वीपी भी मेंशन नहीं किया है पर मैं यहां पे मेंशन कर रहा हूं, तो उसको क्या कहेंगे हम? इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी ऑफ पिस्टन। फिर कोई आपसे अगर पूछे लेट से क्या बचेगा आपका, ये हो गया, ये हो गया, तो वीपी हो गया। लेट से आपसे कोई पूछ ले ओमेगा आर, तो ओमेगा आर हो जाएगा आपका एंगुलर वेलोसिटी ऑफ कनेक्टिंग रॉड इंस्टेंटेनियस। ये ओमेगा आर एक टर्म और हो गया, और क्या बचा आपका? एक बचेगा एफ पी, एफ पी एफ पी, और एफ पी क्या होगा आपका? एफ पी होगा आपका इंस्टेंटेनियस इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन ऑफ पिस्टन। और एक और टर्म बचेगा आपका लेट से अल्फा आर, और इसको हम कहेंगे इंस्टेंटेनियस इंस्टेंटेनियस एंगुलर एक्सेलरेशन ऑफ कनेक्टिंग रॉड। देखो ये मैंने कुछ नोमेनक्लेचर डिसाइड कर लिए हैं, ये मैंने कुछ नोमेनक्लेचर डिसाइड कर लिए हैं। अगर थीटा की बात चल रही है तो उसका मतलब है आपका इंस्टेंटेनियस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, थीटा की बात चल रही है तो क्या होगा आपका? इंस्टेंटेनियस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ऑफ क्रैंक फ्रॉम इनर डेड सेंटर। This is all about the theta. Instantaneous का मतलब क्या है? एक पर्टिकुलर पोजिशन की बात कर रहे हैं। Instantaneous का मतलब एक instant के लिए बात कर रहे हैं, सिर्फ एक instant के लिए बात कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर स्पेन ऑफ टाइम में बात कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर टाइम पे बात कर रहे हैं, दैट इज योर इंस्टेंटेनियस। तो थीटा इज द इंस्टेंटेनियस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ऑफ अ क्रैंक पिन फ्रॉम इनर डेड सेंटर, दिस इज द थीटा। एंड नाउ इफ एनीवन आस्क अबाउट द फाई, and phi is the instantaneous angular displacement position of connecting rod from the line of stroke, ये line of stroke है और connecting rod की इस instant में जो position है वो जो angle बना रही है उसी को हम कहते हैं phi, उसी को हम कहते हैं phi। Now if somebody asks what is the omega, तो omega is the uniform angular velocity of crank, uniform angular velocity of crank। और इसको क्या मतलब होता है? ओमेगा का मतलब एंगुलर वेलोसिटी होता है, तो इसका मतलब क्या होता है आपका एंगुलर वेलोसिटी का? कि एंगुलर डिस्प्लेसमेंट डिवाइडेड बाय द
टाइम, तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कितना है, डी थीटा बाई डी टी, तो ओमेगा इज इक्वल टू डी थीटा बाई डी टी, यहाँ से ये चीज समझ लो। अब आता है नया एक्सपी, एक्सपी क्या है, इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन, पिस्टन का दूसरी जगह पे पहुंचने के बाद में उन दोनों पोजीशन के बीच में जो डिस्टेंस है उसे कहते हैं हम इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ द पिस्टन। ये चीज सबको क्लियर होनी चाहिए। नाउ इफ समबडी आस्क्ड बीपी, तो बीपी क्या है, इसकी एक पोजीशन होगी, इससे एक वेलोसिटी निकल रही होगी इसके परपेंडिकुलर में, और उसको हम कहेंगे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी ऑफ अ पिस्टन। यहाँ पिस्टन की बात है तो बीपी का मतलब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी ऑफ अ पिस्टन। इफ समबडी आस्क्ड व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द ओमेगा आर, तो ओमेगा आर का मतलब क्या हुआ आपका, एंगुलर वेलोसिटी ऑफ द कनेक्टिंग रॉड, ये जितने ओमेगा से कनेक्टिंग रॉड घूम रही है उस एक इंस्टेंट पे, उसको क्या कहेंगे हम, उसको हम क्या कहेंगे, ओमेगा आर, ओमेगा आर एंगुलर वेलोसिटी ऑफ अ कनेक्टिंग रॉड। एंड इफ समबडी आस्क द एफ पी, तो एफ पी क्या है आपका, एक्सेलरेशन होगा इसका, एफ पी क्या है इसका, एक्सेलरेशन होगा, और एक्सेलरेशन कितना होगा आपका इसका, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन ऑफ पिस्टन, पिस्टन instantaneous acceleration of piston, that is FP. And if somebody asks what is the value of the alpha r, तो alpha r क्या होगा, angular acceleration, क्योंकि ये angular से घूम रही है, angular से घूम रही है, तो alpha r is the angular acceleration of a connecting rod, instantaneous angular action acceleration of a connecting rod, मतलब L के बीच में, L के बीच में। यहाँ तक किसी को कोई भी समस्या है तो प्लीज बताइए, किसी की कोई भी प्रॉब्लम है यहां तक तो प्लीज बताइए, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज बताइए। किसी को कुछ भी समझ ना आया हो यहां तक, जो भी वैल्यू मैंने पुट की हैं, जिसको भी लग रहा हो कि कुछ कहां से कैसे आ गया, आपने ऐसा क्यों लिखा, कोई भी डायग्राम में प्रॉब्लम हो, कोई भी नॉमेनक्लेचर में प्रॉब्लम हो, तो आप प्लीज बताइए अभी, क्योंकि इसके बाद हम इसका डेरिवेशन करने के लिए आगे बढ़ने वाले हैं, क्योंकि इसके बाद इसका डेरिवेशन करने के लिए हम आगे बढ़ने वाले हैं, तो प्लीज बता दीजिए अगर किसी को कोई भी समस्या है तो। अभी अरे बोलो भाई, हाँ या ना सर, एंगुलर वेलोसिटी ऑफ रॉड अगर हम आईसीआर से फाइंड करेंगे और अभी हम जो पढ़ेंगे वो वैल्यू सेम आएगा, इंस्टेंटेनियस सेंटर कह रहे हो क्या आप, आईसीआर का मतलब, आईसीआर से कह रहे हो क्या इंस्टेंटेनियस सेंटर, आईसीआर से कह रहे हो क्या इंस्टेंटेनियस सेंटर, हाँ सेम आएगी, वैल्यू में क्यों डिफरेंट आएगा बेटा, वेलोसिटी किसी भी चीज से निकालो आप, वेलोसिटी तो उस लिंक की है ना, वेलोसिटी उस पोजीशन पे है, आप मेथड कुछ भी यूज करो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, आप मेथड कुछ भी यूज करो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। चलिए अब क्या करता हूं मैं, इसका डेरिवेशन करता हूं, तो देखो मैंने सारी वैल्यूज यहां पे लिख दी थी, अब मैं एक बार के लिए डायग्राम बना के रख लेता हूँ छोटा सा, जिससे कि जब हम सॉल्व करेंगे तो सॉल्व कर पाए इसको। Let's say this is the P1, this is the P2, this is the XP, this is O, this is C, this will be R, this will be omega, this will be theta, this will be R, this will be L, this will be phi. ये exactly diagram था जो हमने पिछले स्लाइड पर बनाया हुआ था, इसी डायग्राम को अब मुझको क्या करना है, चीजें लेके सॉल्व करनी है जो मैंने नॉमनक्लेचर माना हुआ है,
Sevil Biala, sir, I am diploma student still watching this lecture. Yeah, this will help you. This will help you a lot. Sevil, this will help you. You see, आपको अगर समझ में आ रहा है, आप थोड़ी सी कोशिश करेंगे तो आपके लिए फायदे की चीज है, ठीक है? तो देखिए, अगर मैं बात करता हूँ सबसे पहले कि let's say I am talking about instantaneous displacement की बात करूँ मैं, displacement की बात करूँ मैं of piston, तो जरा मुझे बताओ instantaneous displacement of piston कितना है? जरा मुझे बताओ आप लोग कि instantaneous displacement of piston कितना है? प्लीज बताइए, व्हाट इज द इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन, देन वी विल फाइंड आउट। बताइए जरा डायग्राम में देख के कि इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन कितना है, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन, एक्सपी है, एक्सपी है, सबको पता है कि एक्सपी है, सबको दिख रहा है डायग्राम में कि एक्सपी है, बिल्कुल बहुत बढ़िया, सबको दिख रहा है डायग्राम में XP है। तो लेट से मैंने इसको लिखा, XP लिखो या X लिखो, दोनों बात एक ही है, मैं XP लिख ले रहा हूँ या X लिख ले रहा हूँ, ठीक है? अब XP की क्या कोई डायग्राम में देख के मुझे वैल्यू बता सकता है कितनी होगी? डायग्राम को देख के XP की कोई मुझे वैल्यू बता सकता है? XP की कोई वैल्यू बता सकता है डायग्राम से देख के मुझे? XP की वैल्यू क्या होगी डायग्राम से देख के कोई जनता में बता सकता है मुझको? जनता में कोई मुझे बता सकता है कि व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द एक्सपी? है कोई जो बता सके कि व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द एक्सपी? है कोई जो बता सके एक्सपी की वैल्यू कितनी है? देखो एक्सपी की वैल्यू क्या है, ये है ना एक्सपी की वैल्यू, अगर इसमें से मैं इतने को माइनस कर दूं तो ये वाली वैल्यू आ जाएगी या नहीं आ जाएगी? और यही तो एक्सपी है, यही तो एक्सपी है, मतलब मैं एक्सपी को क्या लिख सकता हूं? यार दोबारा से डायग्राम बनाना पड़ेगा, जल्दी का काम शैतान का। देखो मैंने गलती कर दी खुद ही जल्दी करके, इसलिए कहता हूँ जल्दी नहीं करनी है किसी को भी। आई आर ई ओ ओमेगा आर एल, देखो ओ पी टू माइनस ओ पी वन हो जाएगा, ओ पी टू माइनस ओ पी वन हो जाएगा, मतलब मैं क्या निकाल रहा था, इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन कितना है, वो इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन कितना है, x इक्वल टू ओ पी टू माइनस ओ पी वन, x इक्वल टू ओ पी टू की वैल्यू आपको पता है कितनी है, ओ पी टू की वैल्यू पता है सबको कितनी है, कोई बता सकता है ओ पी टू की वैल्यू कितनी होगी इस डायग्राम से देख के? ओ पी टू की वैल्यू कितनी होगी डायग्राम से देख के बता सकता है? मैंने बताया था कि जब ये दोनों 180 का एंगल बनाए, जब एंगल C है वो आपका 180 डिग्री हो जाए तो ये दोनों कितना हो जाएगा, एल प्लस आर हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, बताओ जरा मुझे। जब ये दोनों जो ऐसे हैं आपकी, ये जो L और R हैं, ये L यहाँ आ जाएगा ऐसे करके और R यहाँ हो जाएगा ऐसे करके, ये 180 का एंगल बन जाएगा। तो ये बताओ ये पूरी लेंथ L प्लस R होगी या नहीं होगी, ये OP2 पूरी लेंथ है जो, वो L प्लस R होगी या नहीं होगी? L प्लस R होगी, बिल्कुल L प्लस R होगी। तो वही मैंने पुट कर दिया, OP2 की जगह मैंने लिख दिया L प्लस आर, L प्लस आर माइनस
अब ओ पी वन की वैल्यू बताओ, तो ओ पी वन का मतलब क्या है, पहले मैं ये वाली वैल्यू लिख दूं, ये वाली वैल्यू पुट कर दूं, और उसके बाद में ये वाली वैल्यू पुट कर दूं, और ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, एल कॉस फाइव सबको दिख रही है, और ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, आर कॉस थीटा। यहां तक किसी को कोई समस्या है तो बताओ कि मैं कैसे लिख रहा हूं, किसी को कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो प्लीज बताइए कि ये मैंने कैसे लिखी। मैं ओपी वन को लिख सकता हूं आल एल कॉस फाइव प्लस एल कॉस फाइव प्लस आर कॉस थीटा। मैं ये लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ ये बता दो मुझे, ये मैं लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता हूँ, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज मुझे बता दीजिए यहाँ तक। लिख सकता हूँ, क्लियर है, सबको समझ में आ रहा है कैसे लिख सकता हूँ मैं इसको, किसी को डाउट है किसी के मन में कोई भी तो प्लीज बता दीजिए ये मैं कैसे लिख सकता हूँ, सबको पता है ये मैं कैसे लिख सकता हूँ। सही है, सही है, इसको सॉल्व करो थोड़ा सा, एक्स इक्वल टू एल और माइनस इधर लिख दो एल कॉस फाई और प्लस लिखो आर और माइनस लिखो आर कॉस थीटा। तो एक्स इक्वल टू एल ले लो कॉमन, तो आएगा वन माइनस कॉस फाई और प्लस में आर ले लो कॉमन, तो आएगा वन माइनस कॉस थीटा, और इसको मान लेंगे इक्वेशन वन, इसको मान लेंगे इक्वेशन वन, इसको मान लेंगे इक्वेशन वन। अब जरा एक चीज देखो फटाफट, ध्यान से देखना जो मैं कह रहा हूं, ध्यान से देखना, सी आर की वैल्यू कितनी होगी जरा मुझे बताओ, सी आर की वैल्यू कितनी होगी, सी आर की वैल्यू कितनी होगी जरा मुझे बताओ, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द सी आर, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द सी आर, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द सी आर, कोई बता सकता है मुझे सी आर की वैल्यू कितनी होगी। इज देयर एनी वन, इसे भरे संसार में कोई है जो बता पाए कि वॉट इज द वैल्यू ऑफ दी आर साइन थीटा। अभिषेक गौरव, और बताओ कोई जनता में और कोई है जो बताना चाहे इसका जवाब, एक हो गया आर साइन थीटा। एक हो गया आर साइन थीटा, एक हो गया आर साइन थीटा, दूसरा क्या ये भी होगा एल साइन फाई, ये भी होगा क्या, ये भी होगा क्या आर साइन थीटा होगा क्या, एल साइन फाई भी होगा, आर साइन थीटा होगा क्या, एल साइन फाई भी होगा, बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा, एल साइन फाई भी होगा। तो इन दोनों को जरा सॉल्व करो, तो देखो देखो क्या आएगा आपका, ध्यान से देखो, साइन थीटा अपॉन में साइन पाई इज इक्वल टू एल अपॉन आर, और कल जनता मैंने आपको सबको बताया था कि एल लेट एन इज इक्वल टू एल अपॉन आर, ये मैंने कल बताया था सबको, जब हमने कल सॉल्व किया था क्वेश्चन कर रहे थे हम उसके बेसिस पे, तो मैंने एक चीज बता रखी थी सबको कि एल अपॉन आर इक्वल टू एन, जब मैं एक्सेलरेशन यूज कर रहा था बैलेंसिंग में तो मैंने सबको बता रखा था कि एन इक्वल टू एल अपॉन आर होता है, ये सबको बता रखा था। तो यहीं से ये वाली वैल्यू पुट कर दो, क्या हो जाएगा, यहां से साइन थीटा अपॉन साइन फाई इज इक्वल टू एन, तो वहां से साइन फाई इज इक्वल टू आएगा आपका साइन थीटा अपॉन में एन।
ये चीज सबको दिख रही है यहां तक? किसी को कोई भी समस्या है तो प्लीज बता दीजिए, यहां तक किसी को भी कोई भी समस्या है तो बता दीजिए। और इसको हम कहते हैं ऑब्लिक्विटी रेशियो, ऑब्लिक्विटी रेशियो। जरा मुझे बताओ यहां तक किसी को कोई भी दूर दूर तक कोई संदेह है, कोई परेशानी है किसी को भी, तो प्लीज मुझे बता दीजिए। बताइए किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो। क्लियर है? अब देखो सारी वैल्यूज ध्यान रखते चलो और आगे चलते चलते हैं, आगे चलते चलते हैं। ये सब जानते हैं कि ये होता है साइन स्क्वायर फाई प्लस कॉस स्क्वायर फाई इज इक्वल टू वन। सबने देखा हुआ है ऐसा होता है, सबने देखा है ये ऐसा होता है साइन स्क्वायर फाई प्लस कॉस स्क्वायर फाई इक्वल टू वन। सब जानते हैं ट्रिग्नोमेट्री से आता है ये, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना इसमें। तो यहां से देखो इसको मैं लिख सकता हूं ना कॉस स्क्वायर फाई इज इक्वल टू वन माइनस साइन स्क्वायर फाई, और इसको मैं और भी अच्छे से लिख सकता हूं कॉस फाई इज इक्वल टू वन माइनस साइन स्क्वायर फाई, और ये पूरा होगा आपका अंडर रूट। यहां तक बताओ जनता में किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज बता दो। कुछ नहीं किया है ट्रिग्नोमेट्री का है, डायरेक्ट यहाँ से लिखता तो बहुत से लोग सवाल पूछते हैं, इसीलिए यहाँ से सॉल्व करके लेके आया हूँ, यहाँ से सॉल्व करके लेके आया हूँ जिससे कि जनता में किसी भी तरीके का कोई भी डाउट ना रहे। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज बता दीजिए। कॉस फाई इज इक्वल टू वन माइनस साइन स्क्वायर फाई होगा, होगा होगा या नहीं होगा? अरे बोलो ना हाँ या ना, कुछ ना कुछ तो बोलो भाई। होगा, और देखो यहां पे मैंने लिखा कॉस पाई इज इक्वल टू अंडर रूट में वन माइनस, अब जरा देखो साइन फाई की वैल्यू कितनी आती है साइन थीटा बाई एन, तो मैंने यही साइन फाई की वाली वैल्यू पुट कर दी, कितनी आ जाएगी आपकी साइन स्क्वायर थीटा अपॉन में एन स्क्वायर, यही आएगी यही आएगी। और कॉस फाई की वैल्यू निकालू मैं तो कितनी हो जाएगी यहाँ पे अंडर रूट में एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाई एन। ये चीज सबको प्रॉब्लम है, किसी को कोई भी समझ में नहीं आ रही है यहाँ तक तो प्लीज बता दीजिए। किसी को कोई भी समस्या है इसमें तो प्लीज बता दीजिए। प्रियंका सर क्या ईएससी एग्जाम पोस्टपोन होगा क्या? आई डोंट थिंक प्रियंका कि अब एग्जाम पोस्टपोन होगा, आई डोंट थिंक सो, अब मुझे नहीं लगता बिकॉज क्योंकि इट्स ऑलमोस्ट 11th ऑफ जून टुडे, सो आई डोंट थिंक कि नाउ इट विल बी पोस्टपोन, बिकॉज क्योंकि अगला वाला जो 2022 का आपका ईएससी का एग्जाम होना है वो जनवरी में होगा, और ये ऑलरेडी जुलाई में, अभी इसका प्रिलिम्स तक नहीं हुआ है, तो मुझे नहीं लगता कि शायद अब डिले होगा, मुझे नहीं लगता कि शायद अब डिले होगा, अब वो पूरा ही एग्जाम जुलाई में मोस्ट प्रोबेबली होना ही चाहिए, तो वो वेट कर रहे हैं। इसीलिए अगर आप ये मान के चलिए कि 20 जून तक अगर कोई नोटिफिकेशन नहीं आता है, 20 जून तक अगर कोई नोटिफिकेशन नहीं आता है तो आप जुलाई में एग्जाम देंगे ईएससी का। देखो यहाँ तक सबको क्लियर है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, किसी को कोई भी परेशानी नहीं है। और इससे पहले हम एक इक्वेशन बना चुके थे एक्सपी के लिए, एक्सपी के लिए, और वो बना चुके थे हम आर वन माइनस कॉस थीटा, आर वन माइनस कॉस थीटा प्लस एल वन माइनस आर कॉस फाई, वन माइनस आर कॉस फाई। ये इक्वेशन हम पहले लिख चुके थे, किसी को दिक्कत है? नहीं दिक्कत, यहां पे इस कॉस फाई की वैल्यू को पुट कर दो, यहां पर इस कॉस फाई की वैल्यू को पुट कर दो, तो क्या करेंगे देखो xp इज इक्वल टू आर वन माइनस कॉस थीटा, ऐसे ही रखा रहने दो,
प्लस एल वन माइनस आर, और कॉस फाई की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो अंडर रूट में, कितनी है कॉस फाई की वैल्यू, एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाई एन स्क्वायर, मतलब ब्रैकेट क्लोज्ड। बताओ किसी को कोई भी प्रॉब्लम है इस स्टेप तक, किसी की कोई भी समस्या है, किसी की कोई भी आपत्ति है यहाँ तक तो प्लीज मुझे बता दीजिए, किसी की कोई भी समस्या है, कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज मुझे यहाँ तक बता दीजिए। ठीक है सबको क्लियर है यहां तक, अब क्या करो, xp इज इक्वल टू r को ऐसे ही लिखा रहने दो, 1 माइनस कॉस थीटा ऐसे ही लिखा रहने दो, प्लस देखो l, अब देखो ये n स्क्वायर है, अंडर रूट से बाहर आएगा तो n हो जाएगा, तो इसको इसमें मल्टीप्लाई कर दो, n माइनस r अंडर रूट में एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाई एन, ये पूरे के एन आएगा डिवाइडेड बाई, क्योंकि आपने एलसीएम ले लिया है, यही आएगा यही आएगा यही आएगा, एन को बाहर ले लो, एक्स पी इज इक्वल टू आर वन माइनस कॉस थीटा प्लस एल अपॉन एन इंटू एन माइनस आर अंडर रूट में एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ये वैल्यू आएगी यहाँ। किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज बता दीजिए, यहाँ तक किसी की कोई भी समस्या है, कोई भी परेशानी है तो प्लीज बता दीजिए, किसी की कोई भी समस्या है, कोई भी प्रॉब्लम है यहाँ तक तो प्लीज बता दीजिए, किसी को कुछ भी समझ में ना आया हो यहाँ तक प्लीज बता दीजिए, किसी की कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो यहाँ तक तो प्लीज बता दीजिए, जिसकी कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो प्लीज मुझे यहाँ तक बता दीजिए, किसी की कोई भी समस्या हो आप मुझे बता दीजिए यहाँ तक। ये सही है, ये सही है, अब देखो जरा एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे, xp इज इक्वल टू आर वन माइनस कॉस थीटा प्लस, अब देखो ये l तो l रहा और n की जगह पे मैं क्या लिख सकता हूँ, l बाई आर, l बाई आर, और ये ब्रैकेट में ऐसे ही लिख दो, n माइनस आर अंडर रूट में n स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर वन माइनस आर कॉस थीटा कैसे आ गया, ये तो गलत लिख रहा हूं मैं, यार कहां से आ रहा है, जबरदस्ती में लिखते चला जा रहा हूं, कोई बता भी नहीं रहा मुझको, मैं मेटल कटिंग भी पढ़ा रहा हूँ साथ में क्लास, तो मेरे आर कॉस थीटा वहां से आ गया, वहां लिखता हूँ ना मैं आर कॉस अल्फा अपॉन वन माइनस आर साइन अल्फा टेन फाई इज इक्वल टू, मेरे दिमाग में वो रह गया होगा। यहां तक सबको क्लियर है, यहां तक सबको क्लियर है जो भी मैंने लिखा हुआ है, यहां तक किसी की कोई समस्या हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, किसी की कोई भी आपत्ति हो तो प्लीज बता दीजिए मुझको, प्लीज बता दीजिए, क्लियर है, क्लियर है, तो देखो जरा एल से ये एल कैंसिल हो जाएगा और आर चला जाएगा ऊपर, मतलब जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो आ जाएगा आपका एक्स पी इज इक्वल टू आर वन माइनस कॉस थीटा प्लस आर एन माइनस अंडर रूट में एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ये आ गया, तो यहाँ से एक्स पी की वैल्यू जो है उसमें आर कॉमन ले लो,
देखो जरा आर कॉमन ले लिया तो क्या बचेगा, वन माइनस कॉस थीटा प्लस में आर, ये वाला तो कॉमन ही ले लिया तो क्या बचेगा खाली प्लस एन माइनस का ये अंडर रूट में एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा, और इसको क्या कर देंगे हम ब्रैकेट में क्लोज कर देंगे, इसको क्या कर देंगे हम ब्रैकेट में क्लोज कर देंगे। ये क्या है आपका पिस्टन का डिस्प्लेसमेंट है, दिस इज नोन एज द डिस्प्लेसमेंट ऑफ द पिस्टन एक्सपी। एक्सपी का मतलब क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट ऑफ द पिस्टन, दिस इज द डिस्प्लेसमेंट ऑफ द पिस्टन, दिस इज द डिस्प्लेसमेंट ऑफ द पिस्टन। बताइए किसी को कोई भी प्रॉब्लम आई हो यहां तक तो प्लीज आप बता दीजिए एक बार मुझे, किसी की कोई भी प्रॉब्लम आ रही है डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन को समझने में या डिस्प्लेसमेंट ऑफ पिस्टन को कोई भी कवर करने में, किसी को कोई भी समस्या आ रही हो तो प्लीज मुझे बता दीजिए। किसी की कोई भी प्रॉब्लम है, किसी की कोई भी डाउट है कहीं पे भी कि कैसे आया, कोई कैलकुलेशन में एरर लग रहा हो और भी कोई परेशानी लग रही हो किसी की भी, तो आप प्लीज एक बार मुझे बता दीजिए, एक बार आप मुझे बता दीजिए यहां तक किसी का कोई डाउट हो तो। क्लियर है सबको ये चीज, यहां तक क्लियर है सबको ये चीज, क्लियर है सबको ये चीज। तो डिस्प्लेसमेंट कितना आ गया है हमारा, पिस्टन डिस्प्लेसमेंट, पिस्टन डिस्प्लेसमेंट है जिसको हम कहेंगे एक्सपी, जिसकी वैल्यू आ रही है आर वन माइनस कॉस थीटा प्लस एन माइनस में अंडर रूट में एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा। और ये भी ब्रैकेट कर दो क्लोज और इसको कर दो पूरे को क्लोज। अब हमारे पास डिस्प्लेसमेंट आ गई है, डिस्प्लेसमेंट आ गई है तो हम क्या निकाल सकते हैं डिस्प्लेसमेंट से, अगर हमारे पास डिस्प्लेसमेंट आ गई है तो हम क्या निकाल सकते हैं, वेलोसिटी निकाल सकते हैं, वेलोसिटी निकाल सकते हैं, मतलब हम क्या निकाल सकते हैं पिस्टन वेलोसिटी, पिस्टन वेलोसिटी हम निकाल सकते हैं। पिस्टन वेलोसिटी कितनी होगी, वी पी इज इक्वल टू डी एक्स पी डिवाइडेड बाई डी टी, ये हो जाएगा सबको समझ में आ रहा है कि डी एक्स पी डिवाइडेड बाई डी टी, डी एक्स पी डिवाइडेड बाई डी टी, डीपी को हम लिख सकते हैं डी एक्स पी डिवाइडेड बाई डी टी, मतलब डिस्प्लेसमेंट डिवाइडेड बाई टाइम, तो क्या आ जाएगा पिस्टन। पर आपको जो इसका डिस्प्लेसमेंट पता है, आपको जो इसका डिस्प्लेसमेंट पता है ये थीटा के टर्म्स में पता है, थीटा के टर्म्स में पता है, तो क्या करेंगे इसको मैं लिख सकता हूं डी एक्स पी डिवाइडेड बाई डी थीटा इंटू डी थीटा बाई डी टी। ये मैथ से आया है, ये चीज समझ में आती है सबको या यहाँ तक प्रॉब्लम है किसी को, ये मैथ से आता है कैसे आता है सबको समझ में पता है या नहीं है, किसी को डाउट है यहाँ तक इसको कैसे लिखा है डी एक्स पी बाई डी थीटा इंटू डी थीटा बाई डी टी। ये समझ में आ रहा है सबको, क्लियर है सबको, यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, तो ये चीज लिख सकते हैं, इसको ये चीज लिख सकते हैं। तो जब आप इसी को एक्स पी को थीटा के रिस्पेक्ट में डिफाइन करोगे और थीटा को डी टी के साथ में डिफाइन करोगे तो ओमेगा आ जाएगा ये, और डी एक्स पी डी थीटा करोगे इसको जब थीटा के रिस्पेक्ट में आप डिफाइन करोगे तो वी पी की जो वैल्यू मिलेगी आपको सॉल्व करके डिफ्रेंशिएट करने के बाद में वो मिलेगी आर ओमेगा साइन थीटा प्लस साइन टू थीटा डिवाइडेड बाई में कि नीचे आ जाएगा टू अपॉन अंडर रूट में एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ये आ जाएगा, ये आ जाएगा। ये समझ में आ रहा है सबको कैसे आएगा, तो देखो यहां पे सिंस ये सब यहां तक प्रॉब्लम है किसी को कि वीपी की वैल्यू कैसे आई है आर ओमेगा साइन थीटा साइन टू थीटा अपॉन टू एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा, इसको थीटा के रिस्पेक्ट में कर दो डिफाइन तो
तो वन का थीटा के रिस्पेक्ट में करोगे जीरो हो जाएगा, कॉस थीटा का करोगे तो साइन हो जाएगा, और कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा, माइनस साइन थीटा होता है माइनस, वहां पहले से इसीलिए साइन थीटा आ गया। प्लस एन का करोगे जीरो हो जाएगा, प्लस एन स्क्वायर माइनस एन स्क्वायर थीटा का करोगे तो उसका देख लो कर दो न्यूमिरेटर अपॉन डिनोमिनेटर से कर दो तो क्या हो जाएगा, ये वन अपॉन टी, इसको टी मान लो टोटल को, तो साइन टू साइन स्क्वायर थीटा का क्या हो जाएगा साइन टू थीटा बाई टू और अपॉन में अंडर रूट में एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा आ गया। यहाँ तक क्लियर है सबको ये चीज कैसे आई, यहाँ तक क्लियर है सबको ये चीज कैसे आई। अब सिंस एन स्क्वायर जो होगा, एन स्क्वायर जो होगा आपका, एन स्क्वायर जो होगा वो बहुत बहुत ज्यादा होगा एज कम्पेयर टू साइन स्क्वायर थीटा, बहुत ज्यादा ज्यादा होगा एज कम्पेयर टू साइन स्क्वायर थीटा, क्योंकि पहले ही साइन की वैल्यू वन से कम आएगी थीटा के रिस्पेक्ट में, और उसका भी आप स्क्वायर कर रहे हो, और एन की जो वैल्यू है वो हमेशा वन से ज्यादा आएगी क्योंकि एल इज ऑलवेज ग्रेटर देन आर होता है, लगभग कनेक्टिंग रॉड हमेशा ही क्रैंक से बड़ी होगी, क्योंकि क्रैंक क्या होता है आपको फुल रोटेशन देता है। तो हमने अगर ग्रास ऑफ लॉ पढ़ा था तो ग्रास ऑफ लॉ में हमने यही पढ़ा था कि एस प्लस एल शुड बी लेस देन और इक्वल टू पी प्लस क्यू, तो शॉर्टेस्ट लेंथ होगी वही क्रैंक बनेगी। तो ये चीज समझ में आ रही है आपको, लार्जेस्ट लेंथ तो बनेगी नहीं, तो एन स्क्वायर इज ऑलवेज ग्रेटर देन साइन स्क्वायर क्यू, तो इसका मतलब क्या साइन स्क्वायर थीटा, तो उसका मतलब क्या होगा कि हम साइन को निग्लेक्ट कर सकते हैं जब ये बहुत बहुत छोटी है इसके टर्म में, तो क्या बचेगा सिर्फ अंडर रूट में एन स्क्वायर बचेगा। मतलब बीपी को मैं क्या लिख सकता हूँ, बीपी इक्वल टू आर ओमेगा साइन थीटा प्लस साइन टू थीटा डिवाइडेड बाई टू अंडर रूट में एन स्क्वायर। ये बताओ यहां तक किसी को प्रॉब्लम है, किसी की कोई समस्या है तो प्लीज बता दीजिए, प्लीज बता दीजिए। और इसको भी फर्दर एक स्टेप और लिख ले रहा हूँ, वी पी इज इक्वल टू आर ओमेगा साइन थीटा प्लस साइन टू थीटा डिवाइडेड बाई टू। बताओ यहाँ पे किसी को प्रॉब्लम है कोई, तो किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज बता दीजिए यहाँ तक, किसी की कोई भी समस्या हो, कोई भी आपत्ति, कोई भी विपत्ति तो प्लीज बता दीजिए, की कोई भी समस्या, कोई भी आपत्ति, कोई भी विपत्ति हो तो प्लीज बता दीजिए। तो बीपी की वैल्यू निकल के आई है, इसमें किसी की कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज बता दीजिए। क्लियर है सबको, वेलोसिटी ऑफ पिस्टन कितनी है, वेलोसिटी ऑफ पिस्टन है आर ओमेगा साइन थीटा प्लस साइन टू थीटा डिवाइडेड बाई टू एन, दिस इज द वेलोसिटी ऑफ द, वेलोसिटी ऑफ द पिस्टन, वेलोसिटी ऑफ द पिस्टन। अब आपसे अगर कोई पूछ ले कि व्हाट इज द एक्सेलरेशन ऑफ द पिस्टन, एक्सेलरेशन ऑफ पिस्टन, और एक्सेलरेशन ऑफ पिस्टन की कोई बात करें तो कितना होगा एफ पी, जो हमने पहले स्टार्टिंग में लिखे थे नॉमेनक्लेचर वहां पे हमने लिखा था एफ पी, और वो कितनी हो जाएगी आपकी डी वी पी डिवाइडेड बाई डी टी, मतलब वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू टाइम, द रेट ऑफ चेंज ऑफ द वेलोसिटी, रेट ऑफ चेंज ऑफ द वेलोसिटी इज नोन एज द एक्सेलरेशन, इज नोन एज द एक्सेलरेशन। पर टी का तो कोई टर्म ही नहीं है, थीटा के टर्म्स में है, तो उसको क्या लिख सकते हैं हम, डी वी पी डिवाइडेड बाई डी थीटा इंटू डी थीटा डिवाइडेड बाई डी टी, ऐसे लिख सकते हैं इसको इक्वेशन को, ऐसे ही लिख दिया है। सॉल्व करो जाए इसको एफ पी को, और डी वी पी जो पिछली बार में निकाल के आए हो आप आर ओमेगा साइन थीटा प्लस साइन टू थीटा डिवाइडेड बाई टू एन, उसको यहाँ वैल्यू को पुट कर दो और उसमें डिवाइड कर दो डिफ्रेंशिएट से डी थीटा से, और डी थीटा बाई डी टी ओमेगा होता ही है, इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी आपके पास आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा प्लस कॉस टू थीटा डिवाइडेड बाय एन। ये सबको समझ में आ रहा है कैसे आ रहा है, देखो आर ओमेगा तो आर ओमेगा रहेगा, साइन थीटा का कॉस थीटा हो जाएगा, और साइन टू थीटा का हो जाएगा आपका टू कॉस टू थीटा, टू कॉस टू थीटा और टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो कॉस टू थीटा बाई एन बचेगा केवल, मतलब डायरेक्ट इतना ही आ रहा है। और डी थीटा बाई डी थीटा का ओमेगा हो गया, तो ओमेगा और ओमेगा हो गया, आर ओमेगा पहले से था बीपी में, ओमेगा से ओमेगा स्क्वायर हो गया, तो दिस इज द वैल्यू ऑफ द एफ पी, यानी कि सॉरी एक्सेलरेशन ऑफ द पिस्टन, एक्सेलरेशन ऑफ द पिस्टन। ये चीज क्लियर है सबको, यहाँ तक बताओ तो किसी को कोई भी आपत्ति है, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज बता दीजिए यहाँ तक, यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बता दीजिए। किसी को कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज बता दीजिए यहाँ तक।
क्लियर है सबको ये चीज यहाँ तक। अब ये तो पिस्टन की बात हो गई, अब थोड़ा कनेक्टिंग रॉड पे ही फोकस कर लेते हैं, कनेक्टिंग रॉड पे ही फोकस कर लेते हैं। लेट से फॉर साइन पाई इज इक्वल टू आपका था साइन थीटा अपॉन एन, यही होता था, साइन फाई इज इक्वल टू साइन थीटा बाई एन होता था, साइन फाई डिवाइडेड बाई साइन फाई इज इक्वल टू साइन थीटा बाई एन होता था, साइन फाई इज इक्वल टू साइन थीटा बाई एन होता था। और इसको क्या कर दो, डिफरेंशिएट कर दो, डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो जरा देखो डी बाई डी टी ऑफ साइन फाई इज इक्वल टू डी बाई डी टी ऑफ साइन थीटा अपॉन में, जरा करो इसको। तो देखो इसको करोगे साइन फाई का, साइन फाई का करोगे तो क्या हो जाएगा कॉस फाई, क्या हो जाएगा कॉस फाई डी फाई बाई डी टी इज इक्वल टू, इसका तो वन अपॉन एन तो बाहर ही आ जाएगा, उसका तो कोई लेना देना नहीं है, एल अपॉन आर दोनों कॉन्स्टेंट है। और साइन थीटा का करोगे तो साइन थीटा का क्या हो जाएगा कॉस थीटा डी थीटा बाई डी टी इंटू कॉस डी थीटा कॉस थीटा, सॉरी कॉस थीटा इंटू डी थीटा बाई डी टी, यही होगा। वैल्यू देखो कितनी आ रही है, कॉस फाई इंटू डी फाई बाई डी टी इज इक्वल टू वन अपॉन एन इंटू कॉस थीटा इंटू डी थीटा बाई डी टी। अब जरा एक बात बताओ, चेंज ऑफ फाई क्या होगा इस डायग्राम में, देखो जरा ये फाई है तो रेट ऑफ चेंज ऑफ फाई क्या होगा, मतलब ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो गया कनेक्टिंग रॉड के लिए और डिवाइडेड बाय टाइम, तो क्या ये ओमेगा आर नहीं होगा, क्या ये ओमेगा आर नहीं होगा, मुझे बता दो बस, कोई भी बता दो कि ये ओमेगा आर होगा या नहीं होगा, इज दिस द ओमेगा आर और नॉट, इज दिस द ओमेगा आर और नॉट, इज दिस द ओमेगा आर और नॉट, होगा होगा, वैल्यू पुट करो वहीं पे, कॉस फाई इंटू ओमेगा आर इज इक्वल टू वन अपॉन एन इंटू कॉस थीटा, और डी थीटा बाई डी टी सब जानते हैं ओमेगा होगा, डी थीटा बाई डी टी सब जानते हैं ओमेगा होगा। अब ओमेगा आर की वैल्यू निकालनी है आपको, तो ओमेगा आर की वैल्यू ऐसे निकालो, ओमेगा आर इज इक्वल टू ओमेगा इंटू कॉस थीटा डिवाइडेड बाई एन कॉस फाई, यही तो आएगा, कॉस फाई इसके नीचे पहुंचा दो, एन पहले से था, ओमेगा इंटू कॉस थीटा अपॉन में एन कॉस फाई, यही तो आएगा, यही तो आएगा, यही तो आएगा, समझ में आ रहा है सबको। और एन कॉस फाई को हम क्या लिख सकते हैं, एन कॉस फाई को हम क्या लिख सकते हैं, यही तो लिखते थे, देखो यहां से मैं रफ कर दूंगा, सिर्फ लिख के दिखा रहा हूं, कॉस फाई को हम लिख सकते थे वन माइनस कॉस थीटा अपॉन एन, ये लिख सकते थे, सॉरी वन माइनस कॉस थीटा अपॉन एन लिख सकते थे, साइन थीटा अपॉन एन, सॉरी साइन आएगा ना, हाँ साइन थीटा अपॉन एन लिख सकते थे, वन माइनस साइन थीटा अपॉन एन लिख सकते थे। देखो कॉस फाई और एन कॉस फाई को क्या लिख सकते हैं, एन कॉस फाई को हम क्या लिख सकते हैं, एन साइन स्क्वायर, अच्छा हाँ हाँ साइन स्क्वायर होता था ठीक, सॉरी, तो एन और ये एन स्क्वायर, ये भी एन स्क्वायर ही होता था ना, हाँ ये भी एन स्क्वायर होता था, तो एन और ये अंडर रूट में आ जाएगा आपका एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाई एन, तो एन से एन कैंसिल हो जाएगा, मतलब आप एन कॉस फाई को क्या लिख सकते हो अंडर रूट में एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ये लिख सकते हो, लिख सकते हो नहीं लिख सकते हो, तो यही लिख दे रहा हूं मैं यहाँ पे,
यही लिख दे रहा हूं मैं यहाँ पे, ओमेगा आर इज इक्वल टू, ओमेगा आर इज इक्वल टू ओमेगा कॉस थीटा डिवाइडेड बाई में अंडर रूट में एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा। ये दिख रहा है सबको? और यहाँ पे आप सबको पता है ये वाली बात कि मैं पहले ही बता चुका हूं कि सिंस एन स्क्वायर इज वेरी वेरी ग्रेटर देन दिस साइन स्क्वायर थीटा, इसका मतलब ओमेगा आर इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू ओमेगा कॉस थीटा डिवाइडेड बाई में एन बचेगा सिर्फ। देखो अगर आपसे जनरल वैल्यू पूछी जाएगी तो इतनी होगी, ये फिक्स्ड है। अगर कोई आपसे जनरल पूछ ले कितनी वैल्यू होगी तो इतनी है, पर जब एग्जाम में आ जाए ईएसई वैसे एग्जाम में आ जाए पीएसयू जैसे एग्जाम में आ जाए तो उसका मतलब ये है कि आपको ये निकाल के आनी है ओमेगा कॉस थीटा अपॉन एन। वहां पे साइन स्क्वायर थीटा कैसे सॉल्व करोगे? नहीं कर पाओगे। तो एन स्क्वायर कैसे सॉल्व करोगे, उसका रूट कैसे लोगे? तो आपको हमेशा ये वाली वैल्यू, क्योंकि अप्रोक्सीमेटली इतनी ही आएगी, अप्रोक्सीमेटली इतनी ही आएगी। यहां तक बताओ किसी की कोई भी समस्या है तो प्लीज बता दीजिए, यहां तक किसी की कोई भी समस्या है तो प्लीज बता दीजिए। किसी की कोई समस्या है यहां तक? क्लियर है सबको? चलिए अब बचेगा सिर्फ एंगुलर एक्सेलरेशन ऑफ अ पिस्टन अल्फा आर, और अल्फा आर को हम क्या कह सकते हैं? डी ओमेगा आर अपॉन डी टी, यही कह सकते हैं। और डी टी इसका कोई मतलब ही नहीं है तो इसको चेंज करेंगे तो क्या कहेंगे? डी ओमेगा आर अपॉन डी थीटा इंटू डी थीटा बाई डी, ये लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं। तो वहां से अल्फा आर को जब सॉल्व करके लेके आओगे डी थीटा बाई डी टी तो ओमेगा स्क्वायर हो गया, बचेगा आपके पास में ओमेगा स्क्वायर साइन थीटा वाई में एन। दिस इज द वैल्यू ऑफ द एंगुलर एक्सेलरेशन ऑफ अ कनेक्टिंग रॉड, दिस इज द एंगुलर एक्सेलरेशन ऑफ द कनेक्टिंग रॉड, दिस इज द एंगुलर एक्सेलरेशन ऑफ द कनेक्टिंग रॉड, दिस इज द एंगुलर एक्सेलरेशन ऑफ द कनेक्टिंग रॉड। इज इट क्लियर टू एवरीवन? इज इट क्लियर टू एवरीवन? सबको क्लियर है यहां तक? सबको क्लियर है यहां तक? सबको क्लियर है यहां तक? क्लियर है? तो यही हमारी काइनेमेटिक एनालिसिस होती है ऑफ आईसी इंजन मैकेनिज्म, जिसमें इतने टर्म्स हमें कैलकुलेट करने होते हैं। काइनेमेटिक एनालिसिस होती है यही हमारी आईसी इंजन मैकेनिज्म। कुमावत अशोक इज सेड अ स्लाइडर मूव्स विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी ऑन अ रिवॉल्विंग लेंथ ऑफ आर, अ स्लाइडर मूव्स वेलोसिटी यूनिफॉर्म वेलोसिटी अ रिवॉल्विंग लिंक ऑफ लेंथ आर विद एन एंगुलर वेलोसिटी, द कोरिओलिस एक्सेलरेशन कंपोनेंट एट अ पॉइंट ऑन अ स्लाइडर रिलेटेड टू अ कांस्टेंट पॉइंट ऑन द लिंक इक्वल। क्या पूछ रहे हो कुमावत अशोक? मुझे आपका क्वेश्चन ही नहीं सुन आ रहा है। एक स्लाइडर है जो कि मूव कर रहा है यूनिफॉर्म वेलोसिटी से ऑन अ रिवॉल्विंग लिंक ऑफ लेंथ आर विद एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है। द कोरिओलिस एक्सेलरेशन ऑफ कंपोनेंट ऑफ अ पॉइंट ऑन द स्लाइडर रिलेटिव टू अ कोइंसिडेंस पॉइंट ऑन द लिंक इक्वल, तो 2v ओमेगा ही तो होता है, 2v ओमेगा ही तो होता है। और अगर आप कोरिओलिस इसका नहीं देखो रुको, जीरो होगा इसका, वो क्या कह रहा है? द कोरिओलिस पॉइंट, वो उसी पॉइंट पे बैठने के लिए कह रहा है। द कोरिओलिस एक्सेलरेशन कंपोनेंट ऑफ अ पॉइंट ऑन द स्लाइडर, ऑन द स्लाइडर, आप स्लाइडर पे ही बैठ जाओ, रिलेटिव टू अ कोइंसिडेंस पॉइंट ऑन द लिंक इक्वल, रिलेटिव टू अ कोइंसिडेंट पॉइंट ऑन द लिंक इक्वल, वो उसी पॉइंट पे, तो उसको फिर प्योर ट्रांसलेशन दिखेगा, प्योर ट्रांसलेशन दिखेगा। ओमेगा विल बी जीरो फॉर दैट, ओमेगा विल बी जीरो फॉर दैट, विल बी जीरो फॉर दैट। अगर वो उसी पॉइंट पे बैठ रहा है तो उसको दिखेगा ही नहीं कि वो घूम भी रहा है, ओमेगा विल बी जीरो फॉर दैट। क्लियर है सबको ये चीज? क्लियर हुई सबको ये चीज? क्लियर हुई सबको ये चीज? क्लियर होगी सबको ये चीज?
तो इतना ही हमारा काइनेमेटिक एनालिसिस है आईसी इंजन मैकेनिज्म की। उसी के साथ ये चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। इसके बाद में अब हम कल डिस्प्लेसमेंट एनालिसिस ऑफ आईसी इंजन मैकेनिज्म पढ़ेंगे और वो हमारा लास्ट होगा। तो दिस इज माई टेलीग्राम ग्रुप, सो प्लीज ज्वाइन दिस वन फॉर एनी काइंड ऑफ अपडेट और एनी काइंड ऑफ क्वेरी। इफ यू वॉन्ट टू पुट इट माई नॉलेज, तो जस्ट पुट इट हियर। तो थैंक यू वेरी मच गाइस, प्लीज टेक केयर। आज इवनिंग में फिर 5 बजे मिलेंगे मेटल कटिंग के लिए और मेटल कटिंग को कंटिन्यू करेंगे। तो तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। थैंक यू वेरी मच गाइस, प्लीज टेक केयर।